वेज मील स्टैंडर्ड मील 80 रुपया का पूरा गाड़ी में हम लोग खुलेआम भिजवा रहे हैं 80 रुपया खाना। ऐसे कोई मांगते हैं पनीर का सब्जी, मटर पनीर का सब्जी, ऊपर से 100 रुपया चार्ज उसका लगता है। तो क्वांटिटी उतना दीजिएगा ना? क्वांटिटी उतना दीजिएगा ना? हाँ, क्वांटिटी कितना? अच्छा, इसमें बिल भी पनीर करी का बिल भी निकालिए, पनीर करी का बिल है 100 रुपये का, चिकन करी का बिल है 100 का बिल कितने का आता है उसमें? क्या चीज 100 रुपये का पनीर मांगे, कोई मांगेगा आपसे तब दीजिएगा ना? अपने मन से तो वो भी नहीं दे सकते। वो अपने मन से नहीं दे सकते हैं। हाँ, अपने मन से नहीं दे सकते हैं। चिकन करी दे सकते हैं, मटन करी दे सकता है, नान करी दे सकता है। अपने से पैसेंजर डिमांड करेगा तब दे सकते हैं, नहीं तो स्टैंडर्ड मिल दे सकते हैं। अभी तो एक बार भी डिमांड ही नहीं किया है कि 80 का बिरयानी आता है, डायरेक्ट बोल रहा है 100 रुपये 110 रुपये।